नमस्ते, नमस्कार, आदाब, जय हिंद, भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। मैं गुरु रहमान अदम्य दे गुरुकुल अम्मा प्रेमा फाउंडेशन से सबसे पहले सबसे तेज अंदाज में आपको सूचना देने के लिए हम लोग निश्चित रूप से तैयार रहे हैं और अब ये न केवल तैयार रहे हैं, अभी तो ये करते आए हैं। आपको बता दें कि 7 साल बीत गया इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए। इंटर स्तरीय परीक्षा 7 साल में भी सरकार पूरा नहीं करा पाई। इसके लिए निश्चित रूप से सरकार को कोटि कोटि धन्यवाद, आयोग को कोटि कोटि धन्यवाद, उन चोरों को कोटि कोटि धन्यवाद जो कि बेऊर जेल में अपनी सजा काट रहे हैं। लेकिन आपको अब बहुत ही तमाम समस्याओं को उठापटक के बावजूद जैसे अदम्य गुरुकुल से मैं और प्रेमा फाउंडेशन लगा रहा कि हर परिस्थिति में आपके लिए आवाज़ उठाते रहे, आवाज़ हम लोग उठाते रहे। तो अब आपको बता दें कि पीटी का भी परीक्षा हो गया, मुख्य परीक्षा भी हो गया, मुख्य परीक्षा भी हो गया। 12,140 पदों के लिए 7 साल से अधिक समय से बच्चे कर रहे थे इंतजार कि कब होगी उनकी टाइपिंग, कब होगी टाइपिंग। और मैं बता दूं अदम्य गुरुकुल प्रेमा फाउंडेशन से कि बीएसएससी टाइपिंग टेस्ट 16 जुलाई से प्रारंभ होने जा रही है। बीएसएससी टाइपिंग टेस्ट 16 जुलाई से प्रारंभ होने जा रही है। ये बहुत ही आपको विस्फोटक न्यूज कहिए। 7 साल के लंबे इंतजार के बाद अब आपके इंतजार की बादल समाप्त हुई है और 16 जुलाई से प्रारंभ होगा बीएसएससी टाइपिंग तथा उससे संबंधित अन्य जो भी टेक्निकल चीजें वो 16 जुलाई से प्रारंभ होगा। कल या परसों, कल रात तक या परसों किसी भी परिस्थिति में इससे संबंधित आज रात तक या कल किसी परिस्थिति में आपको नोटिफिकेशन इसका डाल दिया जाएगा। बीएसएससी इंटर स्तरीय जिसकी परीक्षा 2014 में निकली थी, उस परीक्षा का टाइपिंग आशुलिपिक जितनी भी जो उसकी प्रक्रिया है वह 16 जुलाई से प्रारंभ होने जा रहा है। 16 जुलाई 2021 से प्रारंभ होने जा रहा है। साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि 12,140 पदों के लिए इंतजार कर रहे तमाम बेटी और बेटों जो लंबे संघर्ष के पश्चात अपनी सफलता जो अवसानित है वे पूरी तरह से भिड़ जाए। अदम्य गुरुकुल प्रेमा फाउंडेशन आपकी सफलता की कामना करता है, करता है और करता रहेगा। सबसे तेज और सबसे पहले ये तमाम सूचनाएं आपके पास उपलब्ध हम लोग करा रहे हैं। इसके लिए आप रहमान एम सिविल सर्विस यूट्यूब चैनल और मां प्रेमा फाउंडेशन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें ताकि दूर दराज के लोगों के पास जो भी सूचना है उसको उपलब्ध करा दें। आपको बताते चले कि 6 ऐसे पोस्ट हैं जिसमें कोई टाइपिंग नहीं है। 6 ऐसे पोस्ट है जो आपको पता है उसमें कोई टाइपिंग नहीं है। बाकी जो टाइपिंग का है वो टाइपिंग 16 जुलाई से प्रारंभ होगी। आपको पाटलिपुत्रा टीसीएस कैंपस 16 जुलाई से प्रारंभ होगा। विस्फोटक में सबसे पहले सबसे तेज अंदाज में रहमान एम सिविल सर्विस और प्रेमा फाउंडेशन की ओर से आप तमाम इंतजाररत लोगों को ईश्वर आप सबको सफल करे, आप लोगों को सफल करे, आपको आपकी इतनी लंबी तपस्या का प्रतिफल मीठा हो और आप इस तरह की सूचना सबसे पहले सबसे तेज अंदाज में जानने के लिए रहमान एम सिविल सर्विस यूट्यूब चैनल और प्रेमा फाउंडेशन यूट्यूब चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें ताकि हम अपनी आवाज को दूर दूर तक पहुंचा सकें। जय हिंद।